फ्रेंड्स, अब हम आ चुके हैं गेट ऑफ इंडिया, जो मुंबई का सबसे बेस्ट टूरिस्ट स्पॉट है। इसे 1924 में किंग जॉर्ज V के ऑर्डर में बनाया गया था। देखिए, और इसकी साइड में ताज होटल भी है। 5 स्टार होटल है जो 1903 में बनी थी और इसकी साइड में ताजमहल टावर भी है। ये कहा जाता है कि जमशेदजी टाटा को ब्रिटिश टाइम के वाटसन होटल में एंट्री नहीं मिली थी तो उन्होंने ये होटल बनाई। हेलो फ्रेंड्स, तो हम एलिफेंटा केव्स जा रहे हैं, जो ऑलमोस्ट 9 किलोमीटर दूर है यहाँ से। ऑफ इंडिया से एलिफेंटा केव्स जा रहे हैं, सिर्फ एसी मिल रही है। देखिए, एक सिप जा चुकी है, नेक्स्ट सिप हमारी है। हम रेस्टोरेंट के लिए हम आ चुके हैं एलिफेंट आइसलैंड। बोट पर लगभग हमें 1 घंटे से ज़्यादा लग गया है, पर राइड काफ़ी अच्छी थी। हम मुंबई की स्काईलाइन, बिग शिप्स और स्पेशली सी गर्ल्स जो कुछ खाना डालने पर ही हमारे साथ चल रहे थे, काफ़ी एंजॉय किया हमने राइड। चलिए चलते आगे। हाय फ्रेंड्स, तो अब हम आ चुके हैं एलिफेंटा केव्स। ये लगभग 10 किलोमीटर गेट ऑफ इंडिया से, और ये एक स्टोन से काट कर मंदिर बनाया गया है। चलिए एक्सप्लोर करते हैं। और ये एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट है जो कि 5th और 8th सेंचुरी में बनी थी। इस टेम्पल में लॉर्ड शिवा की कुछ फॉर्म और एक्ट्स को दर्शाया गया है। देखिए, लगभग बोट से 2 किलोमीटर का रास्ता है। ऊपर कैनन टॉप हिल है, ऊपर से व्यू बहुत अच्छा दिख रहा है। आप यहाँ से देख सकते हैं व्यू। अभी ऊपर जाना बाकी है। फ्रेंड्स, तो है ये कैनन नंबर 1 जो इस साइड का एरिया कवर करती है, और हम अभी ऊपर जाएंगे, वहाँ पर कैनन 2 है जो दूसरे साइड का एरिया कवर करती है। चलिए चलते कैनन 2 पर। हाय फ्रेंड्स, तो अभी आप फर्स्ट कैनन देखे थे, ये है सेकंड कैनन। ये सेकंड और फर्स्ट कैनन कंप्लीट सारे समुद्र के एरिया को प्रोटेक्ट करते। कोई एनिमी शिप आती है तो उसे उड़ा दिया जाता था। ब्रिटिश की टाइम के बने हुए फ्रेंड्स, जो कैनन हिल है, जो उसकी सेकंड कैनन है, उसके पास कितना अच्छा पोर्ट का व्यू दिख रहा है। देखिए, ये जवाहरलाल नेहरू पोर्ट है, इसे नावा सेवा भी कहा जाता है। ये इंडिया का लार्जेस्ट कंटेनर पोर्ट है। देखिए,
अब हम वापस इंडिया गेट पे जाते हैं, तो इंडिया गेट से हमारा ट्रैवलिंग कंटिन्यू करते हैं। आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, हम जल्दी ही और वीडियो लाएंगे, तब तक लाइक और सब्सक्राइब करिए।